इसी को देखिए को तो ये आड़े कंट्रोल करो के नाम है का बी बिक्की बिक्की और बिक्की जल्दी कुदा कई कई करे नहीं करे बिक्की बिक्की बी में बी कहेंगे जो सारे कर आप हाँ अपनी भाषा में जो कर सूत्र गेंद का देश का मतलब है। सच्ची बात है वो जलेश वगैरह बताइए एक नंबर अपना नाम तू वो बता दे कहना इसको किसका क्या ले है रखे थे। तू तल नहीं तू गेंड है सच्ची में बताओ दो भाई राम राम नीचे बंदे एक पीछे आई होगी एक खड़ी है डाउन हटा दे पक्की थी चलो चलो इन नाली है। आगे जाऊंगा साले वाला मैं तो गाड़ी का भी कंट्री देखना अरे सारी बैठ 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 इसका मतलब है दाल सी गांड। सामने बंदे जा रहे हैं। बंदों के लिए तो जा रहे हैं भाई हमारी। मेरे को बैठ जा जल्दी गन है जल्दी आओ के। चल जा एक नंबर किधर गया? वाओ चल अरे रीजन का चेंज कर यार गन ले रहा हूँ मैं एक घंटा करे आते हैं। ये बैठे है कि भाई ये अब की ठाक लेनी थी गलती करी कोई बात नहीं आज जानते का लूड़ा आना किसी तुम तो बड़ी हेवी ड्राइवर लगते हो, गाड़ी टेढ़ा चल रहा है। ये बाइक ऐसे लगती है जो चलाता है उसको सही लगती I है got बस। supplies. आज हम मोर है नाक बना एक बनियंत्री मिनट काला पीछे से लूटता जे रहा बोले और गाड़ी में तेल लगा ले ये एक दो कैन खा ली और गाड़ी गाड़ी खड़ी आते हैं। ले आ रही से बड़ भाई बिल्डिंग में भी खड़ा है तो गाज ने दे ले चूतरा में जो चीज ढूंढनी वो नहीं देखी जाती। नहीं बता बने अरे से बैरल बताइए बैरल मिले तो कोई सामान बड़े की और गुफा ना बतेरा सामान था और गोवा दिए स्कोप दे दिए नहीं पर ढूंढ ले I वो got ले ले मेरे को। supplies. ये टैक्सी ले लिया मेरे को। अरे ये ले लिया भाई मेरे से
ये मशीन गन ले लिया अगर चाहिए तो तेरे को। मेरे को 7 वाली गन दे दी, बैरल और गोली। 86 है 8x230 8x ले ली, 6x मेरे को दे दी मिला। इधर है तेरे पास मशीन वाली गन? मेरे पास है, ले ली। आ जा इधर बिल्डिंग में। आ रहा हूँ। उड़गी जा रही अरे नहीं होते मैं इधर ही हूँ बिल्डिंग में ही। अपना ये नंबर भी आ गया लिया। आई आवाज आई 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 आ जा मेरी जान। सही टाइम मार ना, एक नंबर मार दे। अरे इस दूंगा तेरे को। मशीन गन चाहिए मेरे को। I need consumables. ये मिल गई अपनी तैयारी। अरे से मशीन कर लेगा है। फिर मशीन गन लाऊं उठा के तेरे लिए, मैं खोल लाऊं। नहीं मशीन गन M4 तो है। किधर है तू? ये इधर उठा ले भाई, मेरे को बैरल दे दी ले। I got supplies. बैरल नहीं है मेरे पास। और बैरल तू करी तो मार, तूने कहाँ गई हो? वो उधर मार्क किया हुआ रोड ले साइड। गोली और ले ले मेरे पास की। ले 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 7 की गोली दे दे मेरे को। 7 की मेरे पास नहीं है, उधर ड्रॉप किया है। ले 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 गोली भी उठा ले इसकी। I got supplies. ये गोली ऊपर मैं सारी 7 की चलाऊं। डीपीयू मार के रहा हूँ भाई। और स्कोप कर दे छोटा मोटा 5-7 का। ये ले मेरे पास है। कितने का? ऊपर एम फोर और पड़ी है, और लेता हूँ और ना रे मनु तो स्नाइपर नो लगा। तो ले ले मोशी ना चला तो दे दिए भाई। अरे इसलिए 3 का और 4 का है, चाहिए? हाँ 4 का दे दे भाई। अभी तो बैग फुल हो गया मेरे पास पूरा। ले मेरे से ले ले ये 8x लेगा क्या? हाँ दे दे मेरे को। इतने 7 के और 5 पे पूरी दुनिया भर की पड़ी है। लाया। अरे मैंने वो दे दे, ये क्या ले। कर दे दे मेरे को। 4 का भी ले ले। बस बहुत बढ़िया। बस भाई 8x दे इतना दे। बहुत है। 8x दे दे। डाल दिया ना उधर, लग गया होगा देख। हाँ लग गया। बैरल कहाँ के दी तूने मार? वो रोड साइड बिल्डिंग में। चले Head toward this point. चला ले तो ठीक है ना, चला पाए तो भाई मेरे को। फ्लेयर मिला? नहीं मिला, चलो और लूट दिया। चलो फिर ये बिल्डिंग बाकी है एक। हाँ बेटा कौन से बिल्डिंग? और लूट दिया भाई। गोली दी है मेरे को थोड़ी 7। डिप्पी दे दो, कोई सा ले रहा होता। डीपी इसमें है। Marked a location. M4 ले ले कोई सी दे।
कैसे ये मतलब लाग हां उसके चक्कर में तो मैं फार्म है फिर ना मेरे लिख भी नहीं पता यार की दिक्कत हो रही है तेरी साली थोड़ी है जा हां हाँ लिखा है बंदी आओ बचड़ सी होता है बड़ी टावर में रुक जा, बड़ी गाड़ी आ रही है। हां ये मेरे दुर्गन आना है गाड़ी से बड़ी है गति बीच में Thank you. जब दिखा है तेरे आप बड़ी सर गाड़ी लेके आ जाओ फटाफट, उधर बम लग रहा है, देख रहे। जोन का टल्ला चल रे बैठ आज काट है साला जोन मिलिट्री बेस में मारने पैरल रहे ए मिलिट्री ना कि बेस तो में मारने क्लासिक में मारने मैंने तो फिर यार 10 12 10 हफ्ते हो गए होंगे Let's मेरे go. ख्याल ये हो जाता है ये न मारने नहीं दिया ये गुस्सा नहीं प्रो रहा बैठा ले नहीं हुए रुक जाओ। कुछ ना बैठे हेल्थ लगा मैं पहन का बैठा चला चला जल्दी इधर उसमें लगा फटाफट से रोड उसमें उनसे मैं और बीच में लगा उस लाले में लगा लेना पैन मेरी मारने इतना जोन बोल रहे मेरे ख्याल तो रैली करने पड़ेगा जोन लोन दे नाम पे जब कुछ नहीं इतना बने जा पड़ेगा Head बीच towards the में mark. से दो स्कोड़ा जो इतना जमार हो रहा है लगता इधर वाले वेरा हाउस अच्छी में देर लगा फाइट दे। हुई है अरे कहीं नहीं दिखने भाई इंसान तेल का ढक्कन होता गाल ले मैं तो मी वो भी याद पूरे ता पूरे बाल कटवा के लिख रहा मैं नहीं सही थी इतना मुंह कटवाए चूतियां वाले ये सही थे वाले रे मुंह कटवाए तेरे तो सही थे लड़के करके सेट इधर करवाए लाठी दे रहे हैं करके भी तक समझना पड़ा उनको कि वो बैंड से क्या दिखा रहे हैं 20 सेकंड तीन में हाँ काम पड़ा है इसे तक करवाए थे कि तो मैं भी बॉन्डिंग बॉन्डिंग जो भी करवाई सिर्फ कुछ ना करवा जूतियां बना आई थी बड़ा पीछे ड्रॉप गिरे। अरे सही है फिर बिना बाल तो टूट गए कुछ नहीं आ रही बाल तो ना मैं चीज़ से बाल है बाल तो पेपर है करता हूं चार्ज की नहीं गया था सीधा मिलिट्री बेस पर था ना अगर ना नहीं गिरने था आओगे बंदे इतना जोन बन ले फिर मेरा पट्टा कि क्या है कि कल मिलिट्री बेस में ला उसमें पसीन की मलाई थी वो वे कर दे हमारे वे कल हमने ना वो आज मैंने गाड़ी लगा दी थी छोड़ दो ना फ्लेयर। अरे नहीं रुक जाओ इतने बंदे कोई सा आएगा भी नहीं पास अरे यार मैं तीरा उली पे राहुल के करा बोल रही है तो रहे आएंगे बंदे, टेंशन मत ले। अरे यार आदिस मान जाता भाई तू भी तेरे भी कीड़ा है ना मारने का मैं बोल रहा हूँ मुझे थोड़ी देर अब नहीं जोड़ रहा फिर क्या करेगा कोई नहीं आएगा तेरे पास इससे पहले ही मैंने बंदे रह जाते रेड जोन में ना ये नो गए हुए अपने इधर गए हुए ना, वो आएंगे ना।
हाँ आगे अभी तो ना बोल रहा था अभी जो आएंगे। स्कूल में गए हुए कि वो आएंगे इधर। कर ले भाई तुम अपनी कार्रवाई तो। जाएगा टैक्सी भी जाएगा वो। मैं गाड़ी में तेल डालता हूँ। ये जोन बन लिया था ना, ये चलानी थी प्लेयर जब ये अगला जोन चल रहा है अगली राहुल ये है इन पूरा ये रिसन बाकी बिना के। सारे ही है ना। तो मेरे तो मशीन गन दे दिया अगर वो होता बाकी दिया था। मेरे को खाली हेलमेट वेच दे देना। ले ले अब तो कुछ भी ले ले तेरी पर ले रहा भाई। आ रही है क्या वह आ रही है। बैठा लेने। हाँ ना मैं मेरे बस के ना तू वो अपने उठा ले। मैं AWM उठा लूँ। हट जा। ये टैक्स दे भाई तू तोड़ो। और एक्स दे दो मेरे और कुछ दे दे सकता है। चलो ये मेरे टैक्स हेलमेट वेच सब ले लिया। ऐसे ही ले जाता अरे है। तो अरे टेंशन ना ले मैं बताऊँ तेरे को तू ये टैक्स तो ले रहे 7 के मुझसे होता है। तो तेरी है। तो मैं ले टैक्स दवा दे इतने फटाफट। बंदे है ना कि वो दुआ में अगर ये आग आ जाओ इस पे इतनी एमओ में। ये टैक्स दे दे। तो अरे मैं क्या करूँगा, मेरे पास 4x था वो भी दे दिया, अरे 6 4x तो आना मैं। चला 6x भी दे दिया, सब दे दिया, अभी तो 8x मांग रहा है। मेरे को नहीं दिया कुछ हाँ भी। ना 4x दे मेरे को। दे तो दिया। ये बंदे 10 मेरे को कितने हैं। हाँ एक बंदे जैसा पर तो बंदा बुंदा मारना तो 10 नहीं। देख देख आ जाओ। रोक करें पड़ता। ड्रोन मेरे ख्याल से जा गई अपने को। Marked a vehicle. ये हटाया बदला का ही फोन कर रहा है गाड़ी गला। देखिए एक नंबर जा रहा था नीचे का हटाया है और इतने वाकई दिशा है ये होता है। नहीं चलो ले क्या बंदे रहे 4 तो 6 बंदे रहे यार। हटा के जरा बोल I'm रहे really हैं। sorry. एक बग्गी यार Watch है। out! किधर है बच्ची? Attack the mark! हाँ वही लेके साला बग्गी। Enemies ऊपर ahead! इस तरह तेरा को देखिए। बस ओके हो गया काम। अकेला बंदा था वो होगा। है क्या है वही थे ले वो मार के एक्सपोर्ट रहेगी पूरी उन्होंने फिर ये अकेला रह रखी है। ये बात होगा यार देखना है। Keep
it. Marked an airdrop. हाँ ले ले वो नवी ले लो ये डब्ल्यू दिया वो जाके मैं थारा नहीं भरता था साले कितनी है डब्ल्यू मार जाओ करी यानी चलो यार जो हम कदा हो गया यार एक शॉट रह गई है यार लो भाई फायर बुला लो फिर देखते होते हैं मैं अपना पा रहे हैं ठीक है खा दो तो जोन चल पड़ेगा ये 30 सेकंड और 25 में क्या करता Marked a location. रानी दूर सारा पड़ेगी एक था नहीं उससे ही ना लगती मां बॉल गया डेढ़ रूम की ना लगे थी तेरी जोन अपना साथ दे रहा है इतनी बढ़िया जाएगा टेंशन ना ले ये आगे होगी बड़ा भी होगी यार Watch हो गई out. ऊपर होगी नहीं ऐप में डाल रही है हाँ इंगे ना लिया जो आगे आड़े आड़े बंदा Marked a location. अपना प्रो प्लेयर कोटा कर दिया वो चली गए दिल्ली नहीं उड़े बना था स्नाइपर है ये बहन के बड़े तगड़ी बोल दिया वो दिया गाड़ी फोड़ जल्दी गाड़ी फोड़ यार टेंशन ना ले गाड़ी फोड़ जल्दी गाड़ी चल फोड़ रहा है अकेला था यार मार लो नहीं मैं रिवाइव भी ना तू कहीं पे तू अगर तू नो करो था ना इतनी देर मैंने कहता जा जा बाद में लीजिए फाइट अरे वैसे ही बंदा है सर मार लो तो ये वो करोगे तुम ये खेलोगे तो Marked a location. रुक जा एक मिनट चलना है ये वो यार वो की वाला जो ऊपर था है ना एक पाड़े दीदी बड़ा करने देना मार ये बराबर से होगी पाड़े और कनेक्टिंग कर दिया था भाई तो परंत के लग गए सारी सब साइड से पड़ रही है विकी हाँ हाँ रिवाइव दे चारों साइड बंदे हैं
होगा प्रो प्लेयर अपना कोडा आ जाने फटाफट भोसड़ी में तली हुई दिन में रह मैं करूँगा पी कुछ तो सूतिया देख के तो गएगा मतलब तो रुपए देना होगा पढ़ने के हेलमेट में आई बार नो कर 3 जने पूरे साइड में अरे बहन तो कितनी वो करेगी अरे यार हद है चलिए ना हरी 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 जल्दी आ भाई तो एक दूसरे में नहीं कर रहा तो तीसरा मार दे साढ़े 700 अरे बहन तो दे जल्दी जा हरी हाथ लगा दे इसने तो बहन को बिना हेल्थ लगाए मार ला रहा हूँ तो आन मत देने मैं अपना को दोनों भाई एक पता नजर रख रहा हूँ दूसरा मारा कर देखिएगा और कित गया वो एक और था वो गया ये कितना चला रहा है तो होगा आड़ Marked a location. अरे बहन की लोड़ी बस ये वो चूतिया हो रही है वैसे नहीं ये डब्ल्यू तो मोशन बढ़िया है भाई वो भी मैंने मारा है मेरा नाम ये आगे गिरा उठ तो वो तुमने बहन और अपना हेलमेट मार ये मैच है वो तो बहुत क्या चल रहा है डब्ल्यू में वो सड़ी का सब कहना ले अनु का वीडियो चलती नहीं इसमें वो सड़ी का ले मैंने वो मेरा किस्ता मारा है यू वाले पत्थर वाला जो मारनी चाहे था ये कर गया अच्छा लास्ट गोली लगी रही थी यार